देखो भाई, कोई नाराज ना होया। मैं अब कल कई दिन हूँ एक ही पोस्ट देखूं कि डिंकड़ राम जी ने समाज की बहुत मोटी महाकुंभ रखियो है और पुंछड़ राम जी ने बुलाया कोनी। इन खातर फलाना राम जी निराज है। मैं तो एक ही बात कहनी चाहूँ कि एक भैंस हूँ कोई मैं तो पिराउंडा होइडा देखा कोनी। छत्तीस कोम ने सागे लेर चालन वाला आदमी है हनुमान जी। तो थारे बा जाटाली तो कुड़कुड़ी मीट जी सी। और छत्तीस कोम ने सागे लेर चालन खातर नई पार्टी है राजस्थान की। मार दियो बचीड़ के इन्ने बिन्ने एकला भेड़ा हो रिया करो। 70 साल हो गया देश आजाद हुए ने, अज ताई तो थन कांग्रेस बीजेपी कणी तवजो दियो कोनी। अब भेड़ा और थे के लाका तोड़ लियो। काल ने डोर तो बा भठो ही आलनी है। चाहे बीजेपी में जाट ने बना दियो तो मोदी जी अमित शाह कर सी जिया हूँ सिर जईन ले पास जे कांग्रेस ने डोर हाथ में दे दियो तो बा सोनिया जी बे बिराला जाऊं 55 साल वाला राहुल जी बे कर सी जिया उसी तो खालती दिल्ली कोई मैसेज आ सी भी ना हूं तो अपनी खुद की पार्टी है राजस्थान की पार्टी है। भेड़ो होने की कट जरूरत है। मार दियो बचीड़ सगड़ी कोम सागे रलगेर आनी ठा पड़ जी चानण हो जी। लेकिन थे तो एक दूसरे की टांग खेचण में रह जिया इं रह करके 70-75 साल काट दिया। यार बोर काट दियो। फलाना राम जी ने इं कर दियो, ढिंकड़ राम जी निराज हो गया, पुंछड़ राम जी आवे कौन तो भी के फर्क पड़ सी। अठे ही था सगड़ा।